Dear friends, today let us go to the numericals of the chapter gravitation. So here's the first question before you. The mass of a planet Jupiter is 1.9 into 10 raised to 27 kilogram, and that of the Sun is 1.99 into 10 raised to 30 kilogram. The mean distance of the Jupiter from the Sun is 7.8 into 10 raised to 11 meter. Calculate the gravitational force which the Sun exerts on the Jupiter. So whenever you're getting a question, what all information is given within the question, you have to mention them one by one. So here what is given? Mass of Jupiter is given. Let us take it as M1. We have written it. Then mass of Sun is given, M2. You can write M2 and M1. You can write the mass of Sun as M1 also. It doesn't matter. So first it is given. That's why I took it as M1. Okay. And the distance between them, that is D, is given. We have already, we know G, because here you know that you have to find the gravitational force. So what is the equation for gravitational force? We know here by the Newton's universal law of gravitation, F is equal to gm1 m2 by d square. So we want all these factors if you want to find F. So that is why m1 you have mentioned here, m2 you have mentioned, d is given, d is the distance. It should be in meter. You should remember that. See, here gravitational constant will be always the same. It's a fixed number. It is 6.67 into 10 raised to minus 11 newton meter square per kilogram square. It will be always a constant. That's why it is called the universal constant also. Okay. And the M1 and M2, they should be in kilogram. If it is not given in kilogram, you have to change them in kilogram. Clear? The distance should be in meters. Make sure that the distance given is in meters only. So here we have mentioned them. The distance given is in meters. Yeah, here it is. 7.8 into 10 raised to 11 meters. So this is the equation which you have to remember in your mind. Okay. So keeping that equation in your mind, we wrote all the things, and then we know the gravitational force, F is equal to gm1 m2 by d square. Now I'm going to solve this one, because plenty of students, they are having a problem how to solve different numbers which are having big powers like this. When the exponents are greater, when the exponents becomes a negative, how to do this one. There are plenty of confusions regarding students when they are trying to solve the numericals regarding the physics. So that's why I thought today to make this video. So here we have to find the force. Anyway, let us go. So here it is. The given materials are classified here. It is very clearly written here. You can see here. This M1 is given, M2 is given, D is given, G is given. Okay, let us substitute here. Therefore, F is equal to, instead of G, I can write how much? 6.67 into 10 raised to minus 11. I'm not writing the units, okay? It is because I'm going to solve it. We already mentioned here the units. There's no need to mention the units again here. What is M1? 1.9 into 10 raised to 27. Into what is M2? 1.99 into 10 raised to 30. The whole divided by D square. So normally we can write here 7.8 into 10 raised to 11, the whole square. But probably what happens, okay, we shall continue like that. We are not going to make a change. 7.8 into 10 raised to 11, the whole square. Okay, because it is d square. Now, see the way how I am simplifying. First of all, take only the numbers. 6.67 into 1.9 into 1.99, the whole divided by. So here, now, into 10 raised to, what is that? Minus 11, then plus 27. Plus 30. You can add the exponents, right? Because the base are same. Tino-tino ka base to 10 hi hai. So, uska powers jo add kar sakte. You are studying this in mathematics. So, here 7.8 into 10 raised to 11, the whole square. So, do bar aayega 7.8. 7.8 into 7.8 into 10 raised to 11 bhi do bar aayega. 10 raised to 11 into 10 raised to 11. Kul milake 10 raised to 22 ho jayega. Okay, agla step mein. So, now here you have to change the decimal numbers here. Let us see. Here there are plenty of decimal numbers. Let us change it. So here there are two places. Here there is one place. Here there is two places. So 1, 2, 3, 4, 5 places. So 6, 6, 7. I am changing all the places. 19 into 199. Divided by. Dekhi, idhar itna stan, idhar do stan, idhar ek stan, idhar do stan. Kul mila ke 5 stan aage nikal gaya. Means 5 stan, right? We just removed all the decimal numbers. So isko kiska konsa number se multiply karte hue ye aisa ho jayega. Idhar isko 100 se multiply karte hue 667 ho jayega.
इसको 10 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको 100 से मल्टीप्लाई करना, तभी नहीं ये 199 हो जाएगा। यानी कि इधर 1 इनटू वी कैन से 1 आफ्टर 1 5 जीरो शुड कम देयर, सो दैट मच बिग नंबर वी हैव मल्टीप्लाइड द टॉप, दैट मींस इनटू 10 रेज टू 5 से मल्टीप्लाई किया, ऊपर 10 रेज टू 5 से मल्टीप्लाई किया तो नीचे भी क्या करना पड़ेगा, यानी कि इधर देखिए, आई विल राइट इट हियर सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड फ्रॉम हियर। 6.67 इंटू 1.9 इंटू 1.99 था, है ना, डिवाइडेड बाई 7.8 इंटू 7.8, बस इतना ही है पॉइंट वाला नंबर। सो ऊपर देखिए कितना स्थान है, पांच स्थान आगे निकलना है, इधर एक दो, कुल मिला के दो ही है। सो इधर ऊपर 10^5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये पूरा क्या हो जाएगा, होल नंबर्स हो जाएगा, ये तो फिलहाल जो है डेसिमल नंबर्स हैं, तो 10^5 से मल्टीप्लाई करेगा तो इधर दो स्थान आगे जाएगा, इधर एक स्थान, इधर दो स्थान, कुल मिला के ये पूरा नंबर्स जो है होल नंबर बन जाएगा। तो इधर 10^5 से मल्टीप्लाई करना है तो नीचे भी क्या करना पड़ेगा, 10^5 से ही मल्टीप्लाई करना। तो उस तरह इधर देखिए, आई एम कमिंग टू दैट पॉइंट, इस तरह इधर 10^5 से मल्टीप्लाई करते हुए पूरा नंबर, ऊपर का पूरा नंबर, सारा नंबर जो है होल नंबर बन गया। तो नीचे का क्या हो गया, 10^5 से मल्टीप्लाई करते हुए इधर एक स्थान, एक स्थान, कुल मिला के इधर 78 × 78 हो जाएगा, इधर एक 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 डिजिट्स, सो बाकी कितना है, तीन डिजिट्स और बाकी है, सो इट इज 10^3 इंटू, ऊपर फिर इंटू, अभी उसका पावर्स के बारे में ध्यान दें, 10^2 इधर पॉजिटिव नंबर पहले जोड़ दीजिए, 27 + 30 इज 57, 57 - 11 इट इज 46, इट इज 40 पॉजिटिव 46, सो 10^46 डिवाइडेड बाई इधर 10^11, 10^11 कुल मिला के 10^22 हो जाएगा। राइट, नाउ मल्टीप्लाई दिस नंबर्स, वाइल मल्टीप्लाइंग दिस नंबर्स, इफ यू आर मल्टीप्लाइंग हियर बाई यूजिंग मल्टीप्लीकेशन, मतलब इफ यू आर मल्टीप्लाइंग यू विल गेट दिस नंबर, आई एम सिंपली राइटिंग द नंबर, ओके एज आई नो इट आई ऑलरेडी मल्टीप्लाई दिस, दैट्स व्हाई आई एम राइटिंग द नंबर, यू विल गेट 2521927 डिवाइडेड बाई इधर ये सभी, ये दोनों 78 × 78 इज 6084 इंटू, इधर देखिए 10^46 है, इधर 10^22 + 3 25 है ना, 25 है, सो 46 - 25 इट इज 10^23, 10^21, 10^21 है ना, या इट इज 46 - 25 इट इज 10^21, दैट मच यू विल गेट। नाउ पावर्स के बारे में सब कुछ हो गया ना, 10^2 इतना मिल गया, उतना न्यूटन होना चाहिए आंसर। नाउ इधर ध्यान दे, ये दोनों नंबर को डिवाइड करते हुए आपको क्या मिलेगा, वो होगा आपका आंसर। सो लेट अस डिवाइड इट हियर, लेट मी टेक ए पीस ऑफ पेपर एंड डिवाइड इट देयर, हियर इट इज, सो यू मे टेक ए रफ पेपर और यू कैन डू इट इन द रफ कॉलम, डिवाइडिंग हियर, सी हियर व्हाट इज द नंबर, दिस इज द नंबर राइट, 2521927 डिवाइडेड बाय 6084 डिवाइड करते, इधर देखिए 6000 से शुरू करता है, 6000 वंस आर 6000, सो कम से कम इधर 1000 वाला चीज निकाल दिए, 25219 का अंदर देख रहा हूं पहले, ओके 25219 का अंदर, 25000 मींस 25 से शुरू होता है, इधर 664 से 24 कम से कम चार बार, लेट अस सी, सो 6084 इंटू 4 हाउ मच इट विल कम, 24336, 24336 When you are subtracting this one, here 388 इधर जीरो हो जाएगा, राइट इधर इंटू इंटू मत करना, ओके ऐसे जगह जो है छोड़ दीजिएगा। नाउ अगला नंबर 2 है, नीचे लेके आइए, तो कितना बार आएगा, 8000 समथिंग, तो इधर 6000 है तो दो बार हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, 12000 हो जाएगा, दो बार का जरूरत नहीं है, वन टाइम्स 6084 अगेन माइनस कर लीजिएगा, हियर अगेन 8 देन हियर 4 हियर इट विल बिकम 7 इट विल बिकम 2 देन ब्रिंग डाउन द नेक्स्ट नंबर इट इज 7 27000 तो हमको पता है 4 टाइम्स तो 24000 आ रहा है, अगेन 4 टाइम्स इज 24336 माइनस करिए, माइनस करते हुए इधर 1 हियर इट इज 5 हियर इट इज 1
here it is 3. There is no more number. नीचे ले आने के लिए दूसरा नंबर तो है ही नहीं, तो 6000 समथिंग है, इधर 3000 है, नहीं चलेगा, तो पॉइंट डाल दीजिए, तब इधर जीरो आएगा. सो फाइव टाइम्स राइट, 6084 फाइव टाइम्स, फाइव टाइम्स हाउ मच इट विल कम, फाइव टाइम्स मीन्स 30000, इसका आधा है ना, फाइव का मतलब उसका आधा, 30000 30420, दैट मच, हाफ ऑफ द मीन्स इंटू 10 और उसका आधा निकालना है, हो जाएगा पांच बार. सो माइनस करते हुए, इसका माइनस करते हुए जितना भी आए वो छोड़ दीजिए, क्योंकि हमको पॉइंट का बाद एक ही स्थान चाहिए था, वो मिल गया, इट्स एनफ. वॉट एवर आंसर इज कमिंग देर इज नो नीड, सो वी वॉन्ट ओनली आफ्टर पॉइंट वी वॉन्ट वन मोर नंबर, वी गॉट इट, सो कीप इट देट. सो नाउ वी आर रिमूविंग दिस वन, सो आई एम टेकिंग दैट आंसर हियर, सो हियर वी हैव डन इट. ये दोनों डिवाइड करते हुए क्या मिला था आपको, दैट इज इक्वल टू, ये रहा 414.5 इंटू 10^21 न्यूटन. हमेशा याद रखना, वी हैव टू मेक दिस इंटू ए सिंगल डिजिट नंबर, इट शुड बी ए सिंगल डिजिट नंबर, इट्स हियर यू कैन सी इज अ थ्री डिजिट नंबर. सो अगर इसको दो स्थान पीछे लेके आना है तो क्या हो जाएगा, ये 4.145 इंटू 10^2, दो स्थान पीछे ले आया इसलिए ये तो दो बढ़ेगा, 10^23, दैट मच न्यूटन, क्लियर, दैट मच न्यूटन. सो दिस इज द आंसर. सो एवरी टाइम व्हेन एवर यू आर गेटिंग ए नंबर मेक श्योर, ये अगर ये तो वन डिजिट नंबर में आ गया तो छोड़ दीजिए, वही होगा आपका आंसर. अगर वन डिजिट का अलावा टू डिजिट या थ्री डिजिट का ऐसा कुछ तो आ रहा है तो इसको वापस वन डिजिट में आपको बदलना होगा, दैट इज द स्टैंडर्ड, क्लियर. सो दिस इज द टोटल फोर्स. हियर गोज द सेकंड क्वेश्चन, कैलकुलेट द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सर्फेस ऑफ मून हैविंग ए मास ऑफ 7.4 इंटू 10^22 किलोग्राम, दैट मीन्स द मास ऑफ मून इज गिवन एंड द डायमीटर ऑफ मून इज गिवन. So whatever is given, we have written here, mass of the moon, then G means capital G, we know it, then diameter, it is given. So diameter ka andar se radius nikal diya. Hamesha yaad rakhna, diameter diya to diameter ka aadha hoga. That is, aadha ka matlab ye wala number ka aadha. Aise mat soche ki 10^3 diya to 10^3 ka aadha bhi idhar aayega, bilkul nahi. Idhar jo bhi number diya, number ka aadha. So 10^3. Idhar to ye jo hai, kilometer mein diya hai. Humko kilometer mein nahi chahiye radius. हमको क्या चाहिए, मीटर में चाहिए, उसका डिस्टेंस हमेशा मीटर में होना चाहिए, पहले मैंने बताया था. सो चेंजिंग डिस्टेंस जो किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, एक और 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 1000 का मतलब 10^3 है, यानी कि इसको इंटू 10^3 करना है. सो 10^3 से मल्टीप्लाई करते हुए 10^3 और एक और 3 आएगा जोड़ के 10^6, दैट मच मीटर, दैट इज अ रेडियस. नाउ यू हैव टू फाइंड द एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी ऑन द सर्फेस ऑफ मून. So what is the equation? Here it is. This is the equation. Acceleration due to gravity ka equation kya hai? G is equal to gm by r square hai. So let us write that one. Let us go to that one. We have acceleration due to gravity, comma, small letter g is equal to gm by r square. Whatever it is, you can take it as g will be always a constant. m जो है, अगर इधर मून का ले रहे हैं तो मून का मास होगा, मून का रेडियस होगा. अगर अर्थ का ले रहे हैं तो अर्थ का मास होना चाहिए इधर m, अर्थ का रेडियस होना चाहिए r. ओके, जुपिटर का ले रहे हैं तो जुपिटर का मास होना चाहिए m, जुपिटर का रेडियस होना चाहिए r, like that. So here, let us substitute the values directly. That implies g is equal to, बोलिए कैपिटल जी का वैल्यू हमेशा कांस्टेंट ही होता है, 6.67 इंटू 10^-11. आई टोल्ड यू व्हेनेवर यू आर डूइंग मैथ्स नेवर राइट द यूनिट्स, लीव द यूनिट्स देयर इटसेल्फ बिकॉज ऑलरेडी वी हैव मेंशन्ड देम. इंटू व्हाट अबाउट द मास, मास इज 7.4 इंटू 10^22 डिवाइडेड बाय आर का स्क्वायर चाहिए, आर तो ये रहा, सो 1.74 इंटू 10^6 अगेन इंटू 1.74 into 10^6. Write it very clearly. Okay. So now you got that much. So from this one, we are going to connect it. I told you how to do this one. How to do? First of all, choose only the numbers 6.67 into 7.4 into 10^2. Either like 22 hai, either like minus 11 hai. Divided by 1.74 into 1.74 into
raised to 6 इधर है, इधर एक और 6 दोनों प्लस है, दैट इज इक्वल टू, इधर देखिए 1 2 3 थ्री प्लेसेस, इधर 1 2 3 4 प्लेसेस। सो ऊपर नीचे क्या करना पड़ेगा, 10 रेज टू 4 से मल्टीप्लाई करना है। क्यों 10 रेज टू 4 ले आया, क्योंकि इधर दो स्थान आगे जाना है, इधर भी दो स्थान, कुल मिला के चार स्थान डिनोमिनेटर पार्ट में आगे निकलना है, इधर खाली तीन स्थान, तीन और चार दोनों में से बड़ा चार ही होता है, इसलिए ऊपर नीचे क्या करना है, 10 रेज टू 4 से मल्टीप्लाई करिए। तो ऊपर 10 रेज टू 4 से मल्टीप्लाई करते हुए ये क्या हो जाएगा, 667 हो जाएगा और ये 74 हो जाएगा। उसके साथ साथ ये इधर कितना हो गया, 10 रेज टू 4 से मल्टीप्लाई करना था, दो स्थान एक स्थान, कुल मिला के तीन ही हो गया, एक और 10 बाकी है, इनटू फिर 10 रेज टू 22 माइनस 11 इज 11 डिवाइडेड बाय इधर, कुल मिला के चार स्थान आगे जाएगा, तो 174 इनटू 174 इनटू 10 रेज टू 12 दैट इज इक्वल टू, हियर व्हेन यू आर मल्टीप्लाइंग देम इधर 74 एंड 174, अगर ये दोनों कट किया तो 2 का टेबल से कट हो जाएगा, इधर 37 आएगा और इधर कितना आएगा, 87 आएगा। ओके कट कर रहे हैं तो, ओके कट करने के बाद देन ये दोनों मल्टीप्लाई करते हुए 24,679 डिवाइडेड बाय नीचे कितना आएगा, 15,138। ऊपर क्या है, 10 रेस टू 12 है, क्योंकि 11 प्लस 1 तो 12 हो गया, नीचे भी 10 रेस टू 12, तो ये दोनों कट हो जाएगा, बाकी ये दो डिवाइड करते हुए, डिवाइड करके बगल में देखिए हमको खाली पॉइंट का बाद एक या दो स्थान चाहिए, बस उससे ज्यादा नहीं चाहिए। इफ यू आर डिवाइडिंग दैट ऑन द राइट हैंड साइड एंड यू जस्ट सिंपली डिवाइड इट एंड यू विल गेट 1.633, दिस 33 विल बी कंटिन्यूसली गोइंग ऑन, सो 6.3 इज इनफ, 6.3 इसका यूनिट मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्लियर, दैट्स इट। गोइंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, ए पार्टिकल इज थ्रोन अप वर्टिकली विद अ वेलोसिटी ऑफ 50 मीटर पर सेकंड, देयर आर थ्री क्वेश्चंस व्हिच वी हैव टू फाइंड। क्वेश्चन नंबर 1, व्हाट विल बी इट्स वेलोसिटी एट द हाईएस्ट पॉइंट ऑफ द जर्नी, सेकंड वन, हाउ हाई वुड द पार्टिकल राइज, थर्ड वन, व्हाट टाइम वुड इट टेक टू रीच द हाईएस्ट पॉइंट। मेंशनड हियर एन इंपॉर्टेंट थिंग, ग्रेविटी इज गिवन, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 10 मीटर पर सेकंड, हमेशा याद रखना इधर जो दिया है वो लेना, अगर नहीं दिया है तो आपको क्या लेना पड़ेगा, जी इसका 9.8 मीटर पर सेकंड करके, ठीक है, इधर ये जो दिया है तो यही लेना होगा, इसलिए लिखा है जी इजिकल 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इनिशियल वेलोसिटी दिया है, ए पार्टिकल इज थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड्स विद ए वेलोसिटी, सो यू आर थ्रोइंग समथिंग टुवर्ड्स द टॉप। क्वेश्चन नंबर 1, सो देयर इज एन इनिशियल वेलोसिटी, वी रोट इट, इनिशियल वेलोसिटी को यू कहता है, एबीसीडी कहते हुए आर एस टी एबीसीडी, व्हेन यू आर रीडिंग दैट यू विल कट आर एस टी यू वी डब्ल्यू, सो शुरुआत में यू आता है फिर वी आता है, सो इनिशियली यू then v, so initial velocity u, final velocity v, like that you can remind it, okay, so here initial velocity u is given 50 meter per second, what will be its velocity at the highest point of the journey, so agar ek cheez niche se aap upar ki aur usko throw kar rahe ho, maximum height mein reach karne ke baad upar ja kar ke kya ho jayega, rest mein ho jayega, hai ki nahi, rest mein ho jayega, uske baad wo wapas aayega, right, that is what we studied in motion, so that means What will be its velocity at the highest point of the journey? इधर उसका velocity क्या हो जाएगा? वो चीज इधर क्या है? Rest में है। Rest में है तो उसका velocity क्या हो जाएगा? Zero हो जाएगा। So question number A is very easy. We can write as the body reaches the maximum point. Or the maximum height, it will be in rest. Therefore, final velocity, comma final velocity को क्या कहते हैं? V is equal to 0 meter per second. That's your answer. Very fast, you got it right. Second one, how high would the particle rise? तो इसका height निकालना है. Question number B, height मतलब h. So there are three equations which we studied in this chapter, right? There are three equations. What are the three equations? Let me remind it for you. Here it is. You can see here.
वी इज इक्वल टू यू प्लस जी टी, क्योंकि ये तो ग्रेविटेशन का चैप्टर है, एक का जगह जी आएगा। आई ऑलरेडी गेव यू रिगार्डिंग दिस वन, आई गेव यू लेक्चर्स। सो एक का जगह जी आएगा इधर, सो वी इज इक्वल यू प्लस जी टी, एच इज इक्वल यू टी प्लस हाफ जी टी स्क्वायर, वी स्क्वायर इज इक्वल यू स्क्वायर प्लस टू जी एच। सो इन दिस थ्री इक्वेशन विच इक्वेशन विल यू टेक हियर टू फाइंड द हाइट? सो इधर एच कौन सा इक्वेशन का अंदर है? पहला वाला इक्वेशन का अंदर एच नहीं है तो वो बिल्कुल नहीं ले सकता है। दूसरा इक्वेशन का अंदर एक एच पड़ा है, तीसरा इक्वेशन का अंदर भी एक एच पड़ा है। सो टेल मी विच वन विल यू सेलेक्ट, दैट इज द इंपॉर्टेंट थिंग, विच इक्वेशन यू हैव टू सेलेक्ट फ्रॉम दिस वन। नाउ इफ यू वॉन्ट टू सेलेक्ट द सेकेंड इक्वेशन, यू मस्ट नो यू, यू तो दिया है 50 मीटर पर सेकंड, ओके। जी, जी भी दिया है 10 मीटर पर सेकंड, ओके वो भी है। टी, व्हाट अबाउट टी? टाइम के बारे में कुछ भी नहीं दिया है, सो यू कांट यूज दिस इक्वेशन बिकॉज टाइम इज अननोन, सो लीव दैट इक्वेशन। गोइंग टू दिस इक्वेशन, यू नो जी, यू नो यू एंड यू नो वी ऑल्सो, राइट? सो वी आर यूजिंग दिस इक्वेशन, सो वी विल यूज दैट इक्वेशन। वी विल राइट हियर, वी हैव दिस इक्वेशन, वी स्क्वेयर इज इक्वल टू यू स्क्वेयर प्लस टू जी एच। हमको एच चाहिए तो वो वाला चीज इधर ले जाइए, 2gh is equal to v square minus u square. Again, h is equal to v square minus u square divided by 2g. Right? That is equal to. Now come to the point. What is v square? It is 0. 0 ka square to 0 hi hota hai. U square. U kitna hai? 50 hai. 50 ka square. Divided by. Square jo hai, hamesha upar ek chota sa 2 likhiye. Nahi hai to aakhir mein aap khud aisa padhega ki 502 hai karke. 502 करके खुद आप पढ़ेगा, गलत हो जाएगा। सो 2 हमेशा छोटा करके लिख लीजिएगा। 2 इंटू जी कितना है? 10 दिया है। नाउ दैट इज इक्वल टू 0 माइनस, दिस इज अगेन माइनस 2500 डिवाइडेड बाय 2 इंटू 10 इज 20। कट करते हुए 0 0 कट हो जाएगा, माइनस 125। सो anyhow the height is not going to become minus, it's towards the top, that's why we took it minus. So you can neglect the negative sign there, we can write 125 meter because baki sabhi meter mein diya hai to height mein meter mein hi aayega. So you got that answer. Now let us go to the next part, C. What is the C part? What time would it take to reach the highest point? Abhi iske andar se time nikalna hai. Again come back to the equation. टाइम वाला क्वेश्चन ये देखा, इसका अंदर भी टाइम दिया है ना। सो दिस इज हाउ यू हैव टू चूज द करेक्ट इक्वेशन, राइट इक्वेशन। इफ यू आर नॉट चूजिंग द राइट इक्वेशन, यू विल जस्ट वेस्ट योर टाइम एंड यू विल नॉट गेट द करेक्ट आंसर। इन दोनों इक्वेशन में टी दिया है, सो इन दोनों में कोई भी एक इक्वेशन ले सकता है। सो हियर यू कैन सी, आई कैन टेक दिस वन ऑल्सो बिकॉज यू इज देयर, यू इज गिवन, राइट, जी इज गिवन, देन टी आई हैव टू फाइंड, एच इज नॉट गिवन, हाइट इज नॉट गिवन। इसका हाइट कितना है करके नहीं दिया, लेकिन फिलहाल जो है उसका हाइट हमको पता है, वो भी ले सकता है, लेकिन उससे भी इजी ये इक्वेशन है, राइट, बिकॉज इट इज मोर सिंपल, दिस इज अ लिटिल बिट कॉम्प्लेक्स। सो आई एम गोइंग टू टेक दिस वन, हियर ऑल्सो यू कैन टेक दिस वन, एच का जगह 125 दे है तो मिल जाएगा, लेकिन आई एम टेकिंग दिस इक्वेशन। सो वी कैन राइट, वी हैव वी इज इक्वल टू यू प्लस जी टी। हमको क्या निकालना है? वी हैव टू फाइंड द टाइम। सो इसका अंदर से टाइम का इक्वेशन निकालिए, जी टी इज इक्वल टू वी माइनस यू, राइट, देन टी इज इक्वल टू वी माइनस यू बाई जी। बोलिए वी कितना है, किधर है, ये रहा 0 0 माइनस यू कितना है, यू इज 50 डिवाइडेड बाई जी इज 10, दैट इज इक्वल टू माइनस 50 डिवाइडेड बाई 10, 0 0 कट हो जाएगा, माइनस 5। सो यू गॉट टाइम इज इक्वल टू माइनस 5, टाइम बिल्कुल नेगेटिव में नहीं आएगा, सो यू कैन राइट देयर फॉर टाइम टेकन इज इक्वल टू 5 सेकेंड्स, 5 सेकेंड्स, क्लियर। हियर कम्स द नेक्स्ट क्वेश्चन बिफोर यू, एन ऑब्जेक्ट वेज 588 न्यूटन ऑन अर्थ, वॉट वुड बी इट्स मास on moon, what is the acceleration due to gravity on moon? Okay, here it is given, you have to take the gravity as 9.8 meter per second. One thing you have to remember,
The weight of the object on the moon will be always 1/6 of the weight of the object on earth. This one you have to put in your mind. कोई भी चीज का वेट मून में कितना होगा, वो वही चीज का वेट अर्थ में जितना भी हो उसका 1/6 ही होगा मून वाला, मून में उसका वेट. ओके, दिस वन यू हैव टू पुट इन योर माइंड. ओके, एनी हाउ लेट अस कम टू व्हाट इज गिवन. वेट ऑन द अर्थ इज गिवन, सो आई एम टेकिंग इट एज वेट ऑन द अर्थ डब्ल्यू ई 588 न्यूटन. सो एक्चुअली व्हाट इज वेट ऑन द अर्थ, वी नो वेट ऑन द अर्थ मीन्स इज the mass on the earth into acceleration due to gravity on earth. So I am taking the suffix m into g hai. M e ka matlab earth ka mass, g e ka matlab g ka earth ka gravity. Okay, e and e should be very very small, it should be written in suffix, not m e. Aisa mat likhiye m ka sath ekdam bada e mat likhiyega. Okay, so weight of earth, that is the meaning of this one. So iske andar se iska mass pehle nikaliye, mass of earth kya ho jayega, weight of earth divided by gravity of earth. So how much it is, that is equal to weight of earth is given 588 divided by g ka value diya hai 9.8, right, 9.8. when you are doing this one you will get 60, yani ki upar niche 10 se multiply kar dijiye, ye kya ho jayega 5880 ho jayega divided by 98, dono cut karte hue 60 mil jayega utna kilogram, kyunki मास का यूनिट केजी है. यू गॉट 60 kg. ये क्या है, यही चीज का यत्मगा मास. द मास ऑफ दिस ऑब्जेक्ट ऑन अर्थ इज 60 kg. व्हाट इज आवर क्वेश्चन, इज इट अबाउट अर्थ, नो, इट्स अबाउट व्हाट वुड बी इट्स मास ऑन मून. सो लेट अस कम टू द फर्स्ट पार्ट. देयरफॉर मास ऑन मून कोमा एम ई is equal to 60 kg. Do you know why? Because here you got the mass on earth is 60 kg, then I wrote therefore the mass of moon is also 60 kg. That means mass of earth will be equal to mass of moon. I already told you the mass is not going to change for any object, the weight will change. The weight of an object when you're taking from moon to earth, or from earth to Jupiter, or from earth to any other planet, the weight will change, but the mass remains constant. Everywhere on this earth, everywhere in this universe, the mass will be always constant. So chahe wo cheez earth mein ho ya moon mein ho, uska andar ka mass mein kuch badlavat nahi hone wala hai. So isliye earth ka mass nikal diya, fir hum keh rahe hain moon ka mass bhi wahi hai. Agar question ka andar aapko diya hai Jupiter ka mass nikaliye, Jupiter mein iska mass kitna hoga, utna hi hoga jitna earth mein hai. Okay, so you got 60 kg. Now what is the second part? What is the acceleration due to gravity of the moon? Acceleration due to gravity of the moon. Okay, then we have to find the weight of weight of that object in moon first. So weight of that object in moon comma weight in moon w suffix may m is equal to 1/6 times the weight in earth. You know it because here I told you, right, it will be 1/6 times. So here normally we can write 1/6 into weight of the earth. That means 1/6 into what is the weight of the earth, it is 588 newton is given. 588, when you are cutting these two things how much kitna milega, 98 newton. Weight ka unit hamesha newton mein hoga. That much is the weight of this object in moon. इधर देखिए 588 न्यूटन का चीज मून में ले जाता है तो उसका वेट कितना हो जाएगा, 98. लेकिन दोनों का मास तो बराबर है. डिड यू अंडरस्टूड द डिफरेंस, दोनों का मास बराबर है लेकिन वेट में कुछ बदलावट होता है. सो हियर इट गोज टू 98 न्यूटन. सो व्हाट वी नो अबाउट वेट ऑफ मास, वेट ऑफ मून, सो वेट ऑफ मून इज इक्वल टू मास इनटू ग्रेविटी एमजी. सो मास ऑफ मून इनटू ग्रेविटी ऑफ मून. सो हियर what about gravity of moon, so we can write therefore acceleration due to gravity in moon, that means gm, is equal to weight in moon divided by mass in moon. Iska andar se hai na, weight in moon divided by mass in moon. Abhi
That's equal to, what about the weight of that substance? It is 98 divided by, what about its mass? It is 60. By dividing together, you will get 1.63, that much meter per second square. So we can say this is the acceleration due to gravity of that particular object when it is at moon. Hope you understood.